हेलो एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप यू गाइस ऑल आर डूइंग वेल। आज गोटे बहुत बढ़िया गोटे वीडियो मु पकाउछि कहीं मु से जगह को बुलिया को जाइली बट तार छोट वीडियो मो पाखे रही जाता जोटा भाविली कि मुझे साथ शेयर करी एंड आपण ता विषय किसी छोटे इनफॉरमेशन देवी जहाँ मुझे जानी। सो जमा भी डेरी नक चलते वीडियो कंटिन्यू करवा। आज आम आसी पहुंचीछु मयूरभंज जिलार एक सुंदर और प्राकृतिक पर्यटन स्थली सीताकुंड झरणा। सीताकुंड झरणा बारिपदा ठारू प्राय 20 ରୁ 25 किलोमीटर दूर में रही पिठापटा गेट निकटू सहजरे जाइपारे। अनेक सूचना अनुसार यह शिमिलीपाल नेशनल पार्क अंचल एक आकर्षणीय स्थान। एठाकू आसिले प्रथमे नजर को पड़े पहाड़ उपर खसुथिबा स्वच्छ पानी तलकू पड़ी एक सुंदर कुंड भली आकार नहीं थाए। चारिपटे सबुज जंगल पत्थर और प्राकृतिक शब्द यह जगह को आउ अधिक आकर्षण कर दिए। शीत ऋतु और वर्षा परवर्ती समय एठारे सौंदर्य आहुरी बेसी मनोरम लगे। केवल सेतिक नुहे यह स्थानर धार्मिक महत्व रही। सीताकुंड नामटी माँ सीता सह जड़ित बोली लोकविश्वास रही जहाँ यह स्थान को प्रकृति सह आध्यात्मिक भावनार मध्य जोड़ी देता है। यह कहुए कि एठारे माँ सीता स्नान पाई आसुथिले। वीडियो रे आपण माने देखि पारुछंती एठारे पानी केते स्वच्छ और चारिपटर परिवेश केते शांत। फोटोग्राफी वीडियोग्राफी और पिकनिक पाई यह एक खूब भल स्थान। किंतु एठाको आसिले एक कथा निश्चय मन रखिबे, प्लास्टिक किंबा अलिया एठारे फिंगिबे नहीं। जंगल अंचल नियम पालन करिबे एवं पत्थर उपरे सावधान रे चलिबे। मयूरभंजर प्रकृति शिमिलीपालर सबुजिमा और सीताकुंड झरणार शांत परिवेश सबु मिसी एही जगह को एक परफेक्ट वीकेंड डेस्टिनेशन कर दैछि। झरणा उपरे हनुमानकर मूर्ति रही। सेठारे मध्य हनुमान जी को पूजा करा जाए। यह सहित अनेक लोक ही जगह को जाउथिला बेले निहाती भाव में ये गोटे थर हनुमान को मुंडिया मारी तांको आशीर्वाद नहीं आसंती। झरणा पहाड़ एवं जंगल भितर यह स्थानटी खूब आकर्षणीय। एठारे आसिले आपण प्रकृति रे साउंड वाटर फ्लो रॉक व्यू फॉरेस्ट एम्बियंस एवं पीसफुल एटमॉस्फेयर को भल भावे कैप्चर करि परिबे। ड्रोन शॉट मिलिले ऊपर वाटरफॉल और ग्रीन फॉरेस्ट व्यू बहुत आकर्षणीय लागिबो। जेमिति आपण मोर ए वीडियो रे देखि पारुथिबे अति सुंदर एंड झरणार से कुलकुल नाद सतरे मन को आकर्षण करने मन को आंदोलित करथाए। एते सुंदर व्यू सहित ए जगहटी बहुत सुंदरिया जगह। पिकनिक स्पॉट होइतिबारु शीत ऋतु रे इस स्थान रे अधिक भीड़ लगे। तेबे वीडियोटा केमती लागला निहाती कमेंट सेक्शन कमेंट करिवे। पुणी देखा हबो आपन मन सहित नुआ वीडियो रे नुआ एक स्थान रे। निहाती वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिवे। पुणी देखा नुआ वीडियो सहित सेते पर्यंत मते विदाय दियंतु। टिल देन कीप स्माइलिंग टेक केयर लॉट्स ऑफ लव बाय बाय।